हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, ऑल का बटन दबा दें ताकि मेरी हर नई वीडियो आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं सैमसंग 28 लीटर कन्वेक्शन माइक्रोवेव ओवन के बारे में। फ्रेंड्स, इसका मॉडल नंबर है CE1041DS B2/TL। इसका प्राइस है फ्रेंड्स 10,590 रुपये। इसके इनपुट वोल्टेज है 220 वोल्ट से 240 वोल्ट और इसकी वाटेज है 2100 वाट, 2100 वाट। फ्रेंड्स, इसके मेन फीचर्स मैं बता देता हूँ। इसमें 1 ईयर वारंटी ऑन प्रोडक्ट है, इसमें 5 ईयर वारंटी ऑन मेग्नेट्रॉन है और इसमें 10 ईयर वारंटी ऑन सिरेमिक कैविटी की है। फ्रेंड्स, इसमें टच कीपैड है, इसमें चाइल्ड लॉक फीचर्स है ताकि इसको बच्चे ऑपरेट ना कर सकें, ताकि उनको कोई नुकसान ना हो। इसमें कन्वेक्शन है, इसमें माइक्रोवेव है, इसमें ग्रिल है जो अलग अलग या कम्बिनेशन में यूज़ किए जा सकते हैं। इसमें कन्वेक्शन का प्रयोग बेकिंग में होता है। फ्रेंड्स, इसका प्रयोग इसको आप बेकिंग में, ग्रिलिंग में, रीहीटिंग में, डिफ्रॉस्टिंग और कुकिंग में कर सकते हैं। इसमें विदाउट डीप फ्रायर के आप फ्राइड फूड का मज़ा ले सकते हैं। ये बिग कैपेसिटी में 28 लीटर का माइक्रोवेव ओवन है जो कि एक बड़ी फैमिली के लिए भी परफेक्ट है। इसमें ऑटो कुक मेनू है, फीचर्स है जो कि पहले से को प्रोग्राम्ड पे आप कोई भी रेसिपी बना सकते हैं जिसमें आपको टाइम सेट नहीं करना पड़ेगा। आप इस ऑटो कुक मेनू को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें LCD डिस्प्ले है। फ्रेंड्स, इसमें आप रोटी बना सकते हैं, नान बना सकते हैं, बिस्किट बना सकते हैं, नान खटाई बना सकते हैं, फ़िश चिकन बना सकते हैं, साथ में रोस्टेड फ़िश, रोस्टेड चिकन बना सकते हैं। इसमें फिंगर चिप्स और बहुत सारी इंडियन रेसिपी बना सकते हैं आप। फ्रेंड्स, ये एक बहुत ही ब्रांडेड कंपनी का माइक्रोवेव ओवन है। सैमसंग का बहुत बड़ा नाम है, एक बहुत बड़ा ब्रांड है और ये माइक्रोवेव ओवन, इसके प्राइस भी काफ़ी कम है, 10,590 रुपये है। और ये एक बहुत ही अच्छा माइक्रोवेव ओवन है जिसमें कि आपको कन्वेक्शन भी मिल रहा है, ग्रिलिंग भी मिल रही है और माइक्रोवेव भी मिल रहा है। तीनों इनके फीचर्स मिल रहे हैं, तो आप इसको चाहें तो बाई कर सकते हैं। मैं इसकी बाइंग लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, अभी मैंने नया बाई किया है लेकिन इसके फीचर्स बहुत अच्छे हैं। मैंने इसको पता किया था, उसके बाद ही मैंने इसको बाई किया। ये एक बहुत ही अच्छा माइक्रोवेव ओवन है। फ्रेंड्स, इसमें आप देख सकते हैं मैं ये रोस्टेड चिकन बना रहा हूँ, इसके अंदर बन रहा है। आपको इसके जो ग्लास लगा हुआ है सामने, इसके अंदर से दिखाई देगा, इसमें रोस्टेड चिकन बन रहा है। और मैंने जो इसको टाइम इसमें सेट किया है तो आप इसमें देख सकते हैं, इसमें डिस्प्ले पे हमारे टाइम आ रहा है। इसमें कई बार मैं रोस्टेड चिकन और रोस्टेड फ़िश बना चुका हूँ और ये बहुत ही अच्छा, बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसको देख सकते हैं इस वीडियो में। इसके अंदर हमारा रोस्टेड चिकन बन रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा माइक्रोवेव है, आप चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं।